Do you feel the pulse? दोस्तों अभी 7 बज रहे हैं और हम पहुंच गए हैं यहाँ पर गरम धर्म पर, और हम करीब 5 बजे चले थे, हमें 2 घंटे लग गए, दिल्ली में रश भी मिला। तो हम जा रहे हैं जलंधर, हमें हमारी कॉलेज की मीटिंग थी, प्री डिपार्चर ओरिएंटेशन डे था और वहाँ हमें जाना ज़रूरी था, हमने रजिस्टर भी कर दिया था। तो आज 27th of June है और हमारा प्री ओरिएंटेशन डे 28th को है, तो वहाँ पे हमने होटल बुक कर लिया है और अब हम वहीं जा रहे हैं। आज का स्टे हमारा वहीं पे ही होगा, आपको कवरेज भी दूंगा सारे, जो भी मेरा ओरिएंटेशन डे के अंदर होता है, क्या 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 होता है मैं आपको सारा डिटेल में बताऊंगा ओरिएंटेशन डे के बाद भी, और क्या क्या वहाँ पर चलता है। तो स्टे कनेक्टेड। Visit your dada dadi, nana nani, masi bua, pupo, taiji, tataji, mamaji. Visit them. Meet your cousins. Make memories. Take photographs. Teach your parents how to do video chat, how to go on Facebook. That's what you're going to miss, because go Canada mein nahi milega. We celebrate all festivals. We are going to have Diwali, Vaisakhi, international festival. We want to wear something traditional. Bring a good pair of traditional clothes, traditional accessories, jutis and all those things that you want. Please remember that there is a huge list of prohibited goods that are not allowed in Canada. I want you guys to visit this website first. Make sure that you are not packing anything that is prohibited or restricted by the Canadian customs. If you get picked up for a random search or a random check, and if they find these things in your baggage, you are coming back on the next flight. So make sure you don't carry any prohibited goods with you. Do not carry things on behalf of others, because you don't know what's in the package. From 6 people, okay. So this is what a rundown at the airports is going to be, both at Canadian and at Indian airport. You will walk through the gate, the first stop you will be at your airline counter. Okay, you'll show your air ticket or you'll show your check-in information. The attendant is going to look at your passport, whether you have valid visa to travel. They're going to give you the boarding pass. Okay? Once you get your boarding pass, with your boarding pass and your passport, the first stop you're going to come is Indian Immigration. Okay? So the Indian Immigration is going to verify that you have a valid passport, you have a valid visa, you're going for studies as you claim. So they're going to check and take a look at your offer letters and all those pieces. From there, they're going to stamp your outgoing. So that means you are leaving India on that particular day. That stamp will be there on your passport. From immigration, you're going to go for security. So you're going to go for security check.
have to scan your bags, your laptop, other things that you're carrying. So, no nariyal in your check-in baggage, no nariyal in your cabin baggage. You cross the security, you come to your respective gate, you board the flight, enjoy the ride, have fun, watch movies, sleep a lot, keep yourself hydrated, no alcohol on flight. Okay, alright. तो दोस्तों फाइनली अब हम घर आ गए हैं. तो अब मैं आपको बताना चाहूँ कि ओरिएंटेशन डे पे ज़्यादातर हम लोग नहीं जाते. मेरे को स्टैटिस्टिकली भी कुछ लोगों ने बताया कि ज़्यादातर लोग इतना दूर जाना प्रेफर नहीं करते. बट मैंने अपने काउंसलर से बात करी, उनसे पूछा भी कि मुझे जाना चाहिए नहीं, उन्होंने मेरे को प्रेफर किया कि ज़रूर जाना चाहिए. और मैं भी अपने दोस्तों को यही प्रेफर करना चाहूँगा कि ज़रूर ज़रूर जाइए आप. अगर आप नहीं जाते हैं तो आप बहुत बहुत सारी चीज़ें मिस कर देते हैं जो कि आपके लिए बाद में प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ सकती है. और मैं ये ज़रूर कहूँगा, कोई भी कॉलेज, कोई भी यूनिवर्सिटी की प्री ओरिएंटेशन डे हो, प्री डिपार्चर ओरिएंटेशन डे हो, तो ज़रूर ज़रूर जाइए. मैं न्यू दिल्ली से जलंधर यहाँ गया हूँ और रियली रियली बहुत लंबी ट्रिप थी, पर फिर भी मैं गया क्योंकि मुझे लग रहा था कुछ ना कुछ मेरे को ज़रूरी काम का मिलेगा. जैसे कि आपने वीडियो में भी अभी पीछे देखा, काम का ज़रूर मिलता है यार वहाँ पे. मैंने अभी पूरी वीडियो नहीं डाली है, मैं सोच रहा हूँ फुल अनएडिटेड वीडियो में डालूंगा ताकि आप सबको पता लग पाए कि रियली में क्या हुआ है. एंड उसमें कोई भी एडिटिंग नहीं होगी, कोई भी कुछ नहीं होगा, तो आपको आप सारी वो पूरी देखेंगे तो आपको समझ में आएगी. एक और बात यार, गाड़ी से जाना प्रेफर मत करो. ट्रेन से जाओ या फिर किसी और चीज़ से जाओ जिसमें तुम्हें ड्राइविंग करने की ज़रूरत ना हो या फिर तुम टायर्ड फील ना करो, क्योंकि वहाँ जाके तुम टायर्ड अगर फील करोगे, और बहुत लंबी स्पीच होती है उनकी, वो आपको बहुत डिटेल में एक्सप्लेनेशन देते हैं, तो अगर आप वहाँ पे टायर्ड होगे तो आपको कुछ भी नहीं समझ में आएगा और आप रियली रियली बहुत बुरा फील करोगे वहाँ पे. मैं नहीं चाहता कोई भी मेरा दोस्त इतनी दूर जाए और उसको वहाँ पे कुछ भी ना समझ में आए. तो मैं बोलूँगा प्लीज़ अपनी कार से मत जाना, बाकी कोई और ट्रांसपोर्टेशन ले लो जिसमें तुम थको ना. सो दोस्तों अब हम यहाँ पे अपनी वीडियो को ख़त्म करते हैं. अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करिए, बहुत अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करिए एंड शेयर करिए. प्लीज़ कोई भी आपका कोई दोस्त बाहर जा रहा हो तो उसे प्लीज़ आप शेयर करिए, क्योंकि मेरा यही मोटिव था ये चैनल बनाने का कि मेरे दोस्तों को, मेरे भाइयों को जिनको इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं है और वो घर से बाहर नहीं निकलना चाहते या फिर किसी रीज़न से बाहर नहीं जा पा रहे, उनको मदद मिले. प्लीज़ इसको शेयर करना और थैंक यू वेरी मच. बाय बाय, साइनिंग ऑफ, पीस.